जो लोग कफ सिरप ले रहे हैं उन्हें क्या शिकायत हो रही है और खास तौर पे बच्चों को जो शिकायतें हो रही हैं वो अलग अलग तरह की हैं। डॉक्टर्स क्या कह रहे हैं? कफ सिरप लेने वाले बच्चों के लिए कफ सिरप से मौत को लेकर यह खुलासा हुआ। सर गंगाराम अस्पताल के डॉक्टर धीरेन गुप्ता ने वजह बताई है कि 3 चरणों में बच्चों को नुकसान पहुंचाता है। सिरप पीने के बाद उल्टी, पेट दर्द और दस्त होते हैं। दूसरे चरण में होता यह है कि किडनी में क्रिस्टल बन जाते हैं, इससे किडनी के फेल होने की संभावना बढ़ जाती है। तीसरे चरण में दिमाग पर असर होता है, यह प्रक्रिया बेहद घातक होती है। डॉक्टर के मुताबिक खांसी शरीर की नैसर्गिक प्रक्रिया है जो गले में, फेफड़ों में फंसी चीजों को बाहर निकालता है। कई बार खांसी में कफ सिरप की जरूरत नहीं होती है।